अस्सलाम वालेकुम जी। सब दोस्तों का क्या हाल चाल है? सब ठीक ठाक है, खैरियत से हैं? काफ़ी दिन हो गए थे दोस्तों के साथ कोई लाइव गपशप नहीं हुई थी, तो मैंने सोचा कि एक गपशप का बहाना भी हो जाएगा सब दोस्तों के साथ। और कबूतरों के ऊपर तो हमेशा हमारी बातचीत होती रहती है, तो मैंने सोचा कि जो लव बर्ड्स हैं या जो पैरट्स हैं, इसके हवाले से इस पे भी थोड़ा सा जो अपना प्रोग्राम है वो होना चाहिए। और इस हवाले से भी जो है वो जो हमारे साथ शौकीन हजरात रहते हैं, उन्होंने पैरट्स वगैरह भी रखे हुए हैं, उस हवाले से भी कोई अवेयरनेस या कोई नॉलेज वाला टॉपिक होना चाहिए। तो इसी सिलसिले में आज फैसलाबाद के बड़े एक नामवर पैरट्स के हवाले से, जिसे हम कुछ लव बर्ड्स भी लोग बोलते हैं, या क्या उसका नाम है, क्या कह रहे बट साहब, बजरीज वगैरह, इनकी एक सेपरेट लैंग्वेज है। वो जो इसमें जो लोग जिन लोगों का ये शौक़ है, वो ही प्रॉपर जो है वो वर्ड्स यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं देखूंगा कि हमारे साथ कौन कौन ऑनलाइन है, और सब दोस्त मुझे ज़रा ये बता दें कि उनको आवाज़ क्लियर आ रही है, ताकि फिर प्रॉपर तरीके के साथ हम अपनी ट्रांसमिशन को शुरू करें। तो उससे पहले मैं इनवाइट भेज दूं जो जो दोस्त हैं उन्हें। जी वालेकुम अस्सलाम, जी वालेकुम अस्सलाम। जी सर, चौधरी अली साहब, असद भट्टी साहब, बिलाल अनवर साहब, मियाँ कामरान, आमर काजमी साहब, चौधरी अली, अस्सलाम वालेकुम जनाब, क्या हाल है? वालेकुम सलाम। नवीद डार साहब, काशिफ इकबाल साहब, चौधरी कमर इकबाल साहब, हबीब मुगल साहब, और राह पैरट का शौक़ करवाइए। हाँ अच्छा, मियाँ तसव्वुर हयात, मलक कमर, मलक कैसर, राना उस्मान, अरशद मजीद साहब, मियाँ कामरान, असद भट्टी साहब, चौधरी शफीक साहब, और राजा टी हुसैन, और मियाँ तसव्वुर के साथ और भी हमारे साथ बहुत सारे दोस्त हैं। असल टॉपिक की तरफ आते हैं, तो फिर जो जो भी साथ आता जाएगा उसके जो क्वेश्चंस हैं या इस हवाले से जो भी कोई मालूमाती बात है वो इंशाल्लाह आप तक पहुँचाएँगे। तो जिस शख्सियत के पास हम आज मौजूद हैं, किसी तारफ़ की, किसी तारीफ़ की मोहताज नहीं, बर्ड्स के हवाले से फैसलाबाद नहीं, पाकिस्तान लेवल पे जाना पहचाना नाम है। और सबसे बड़ी बात यह है कि हॉलैंड से जजेस वगैरह आके उनको जो है वो ब्रीड्स के हवाले से अप्रिशिएट ट्रॉफ़ी और सनद वगैरह जो है उनको दे के गए हैं। तो आपकी मुलाकात करवाते हैं और फिर बातचीत को आगे बढ़ाएंगे इंशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम भट्ट साहब, क्या हाल चाल है भट्ट साहब? ठीक ठाक है, खैरियत से? अच्छा भट्ट साहब, मुझे ये बताइएगा कि बहुत सारे हमारे जो व्यूवर्स हैं जो हमारी आईडी पे हैं या हमारे इस लेवल पे हमारे साथ शौक़ कर रहे हैं, वो ज़्यादा पिजन्स लवर हैं, लेकिन उनमें ज़्यादा बर्ड्स जो है कबूतर पे उनका ज़्यादा फोकस है। आज मेरा ये जो इंटरव्यू है वो बर्ड्स के हवाले से है, जो पैरट्स का शौक़ करते हैं। तो मुझे ये बताएं कि सबसे पहले कि आपको ये शौक़ कैसे पड़ा है? शौक बस आहिस्ता आहिस्ता पहले 2-4 बर्ड रख लिए, बस देखने के लिए, अपने शौक के लिए रख लिए। बाद में ऐसा फील हुआ कि भाई ये बर्ड जो है ना प्रॉपर एक शौक को कारोबार की शक्ल में लेके जाए। अच्छा, तो जब बर्ड्स रखे तो आहिस्ता आहिस्ता पता चला कि यार ये नहीं, एक पूरा कारोबार है, इसकी एक पूरी इंडस्ट्री है जी। उस इंडस्ट्री के अंदर माशाल्लाह ऐसी ऐसी म्यूटेशन, ऐसी ऐसी ब्रीड्स हैं जिसको आप लोग लोकली भी अच्छा खासा उसके साथ मुनाफा कमा सकते हो। अच्छा खासा बर्ड्स को ब्रीड लेके उसको अच्छी खासी मार्केट में आप अर्निंग कर सकते हो जी। उसके बाद उसके अंदर इम्पोर्टेड ब्रीड्स हैं, मुख्तलिफ ब्रीड्स हैं, जो इम्पोर्टेड ब्रीड्स आप मंगवा के लोकल ब्रीड बना के उसको बाहर भी बेच सकते हो और लोकली भी सेल कर सकते हो। और अच्छा खासा उसके अंदर आपको प्रॉफिट और अच्छा खासा उसके अंदर अर्निंग है। यानी कि छोटे मोटे कारोबार जो शुरू करने वाले, छोटे छोटे इन्वेस्टमेंट लगाने वाले, वो बात समझ जाते हैं फ़ौरन, इनको वैसे थोड़ा बहुत भी रखने से एक अच्छी खासी अर्निंग आप ले लेते हो। वेरी गुड।
अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि ये जो तोते के हवाले में मुझे इसके बारे में बिल्कुल भी नॉलेज नहीं है, तो पैरट्स के हवाले से मुझे ये बताइएगा, इसमें कोई जैसे हमारे कबूतरों में मुख्तलिफ नस्लें होती हैं, इसमें भी कुछ नस्लें हैं? हाँ, इसके अंदर मतलब हजारों नस्लें हैं, लेकिन इसके अंदर सारी नस्लों के अंदर जाया तो नहीं जा सकता जी। लेकिन आपका फोकस और आपकी समझ के मुताबिक जब आप लोग समझते हो कि यार ये बजरीज है, मैं बजरीज को ज्यादा समझता हूँ या मैंने पहले रखे हैं जी जी, वो इसको मैं ज्यादा समझता हूँ जी, तो इसके अंदर मैं आगे चल सकता हूँ जी जी। तो बजरी रखने से ये होगा कि अगर आप बजरी पहले रख रहे हो तो आपको ये पता लग जाएगा इसको रखना कैसे है, फिर आस्ता आस्ता करके सिर्फ छोटी मोटेशन आपने लगाई है, बाद में उसके अंदर अच्छी और कॉस्टली मोटेशन आप लगा के अच्छा खासा कारोबार ले सकते हो। बिल्कुल नहीं, वो कारोबार का तो सर एक वो तो आपका मतलब एक सिस्टम चल ही रहा है, लेकिन जो शौकीन नजर आता है जिन्होंने शौक के हवाले से रखे हुए हैं, इनमें कुछ नाम भी आपको कोई ऐसे हैं जो मतलब ब्रीड के हवाले से सबसे ज़बरदस्त है? देखिए जी, बजरीज के अंदर सबसे पहले आते हैं छोटे ब्लैक आइज, जिनको आप लोग ऑस्ट्रेलियन पैरट्स बोलते हैं जी। ऑस्ट्रेलियन पैरट्स के अंदर ये मार्केट वैल्यू और अभी के लिए आते नॉर्मल है जी जी, ठीक है। उसके अंदर फिर रेड आइज आ जाते हैं, उसके बाद फेलोज आ जाते हैं, फिर उसके अंदर किंग साइज में आ जाते हैं बजरी, फिर उसके आगे एग्जीबिशन आती है। एग्जीबिशन की बहुत ज्यादा टर्म्स है, अच्छा, और इतनी ज्यादा कि माशाल्लाह इस वक्त मार्केट में हजारों, मतलब समझ ना आने वाली बात है, इतनी ज्यादा हो गई टर्म्स हो गई और इतनी ज्यादा आइटम्स आ गई हैं, और ये अभी लाखों में चलेगी बात, जो 100 में 300 में 500 में 700 में मिलने वाला जो जोड़ा अब 7-7 लाख 8-8 लाख तक जा चुका है। अच्छा अच्छा, इसमें जो पाकिस्तान में कुछ सबसे कोई ऐसा परिंदा है जो अब तक रिकॉर्ड सेल हुआ है, उस ब्रीड का नाम क्या है? रिकॉर्ड सेल का इशू नहीं है, रिकॉर्ड नाम का इशू है। इसके अंदर ब्लड लाइन इशू करती है। अच्छा, ब्लड लाइन मैटर करती है कि कौन सा बर्ड किस ब्लड लाइन के साथ आया, कौन से नाम के साथ पाकिस्तान में इंटर हुआ है। अच्छा, तो जैसे टॉप ब्रीडर मिलर हैं या दूसरे बड़े बड़े नाम हैं जी, उनके नामों के साथ इनकी ना सेल में आता है वो। अच्छा, और इन बर्ड की पहचान भी उन नामों से होती है। वो बर्ड की क्वालिटी, उसके फीदर्स यानी कि उसके परों का स्टाइल, फीदर, उसका साइज, उसका बैठने का स्टाइल, उसके हेड टू टेल उसको देखना पड़ता है, और उसके कलर वाइज उसकी नेकलेस क्वालिटी जो है हर चीज देख के बजरी को पहचाना जाता है जी जी, और वो यही वजह इसकी पहचान को लहरा करती है। अच्छा, मुझे ये बताएं, आपको जो अवार्ड मिला है वो किस हवाले से आपको मिला? जी, मुझे जो अवार्ड मिला, ये बेस्ट होगोरोमो मिसाल के तौर पर चैंपियन हुआ हूँ जी। ये होगोरोमो खास ब्रीड है, ये ताइवान से पाकिस्तान में आई है। अच्छा, और ये पाकिस्तान में तो अभी बहुत रेयर है, और इतनी रेयर है कि मतलब अक्सर लोगों ने अभी देखा भी नहीं है। अच्छा, चंद लोगों ने अगर देखा है वो भी मिसाल के तौर पर किसी अच्छे शौकीन के पास जाके या अच्छे ब्रीडर के पास जाके होगो की वैल्यूज को देखा। और इसके अंदर अभी रेड आइज में आ गए हैं होगो, पहले ब्लैक आइज में आए थे, स्पेंगल, ब्लैक आइज, बजरीज और पाइड में आए थे। अब इसके अंदर रेड आइज आ गए, रेड आइज के अंदर भी लेजविंग आ गया, लेजविंग के बाद उसके अंदर टीसीबी आ गया, टीसीबी के बाद अभी फेलोज आ गए हैं, फेलो के बाद रैम्बो आ गए हैं, यानी उसके अंदर मोटेशन चल पड़ी है, और एक अच्छा खासा ये भी नाम पैदा कर रही है, और बिजनेस के लिहाज से ये बहुत अच्छी है। तो मुझे ये बताएं, जो आपको जिस बर्ड पे इनाम मिला है वो जरा दोस्तों को दिखाएं, उसका शौक तो करें। उधर ही चलते हैं, मुझे उसके केज में ही दिखा देते हैं। ये जी, ये लतीनो होगोरोमो है जी, ये शो चैंपियन बर्ड है, ये अंडे ले करके बैठा हुआ है। थोड़ा ये इसके फ्लावर्स होते हैं, कमर के ऊपर ना 2 फ्लावर्स होते हैं जी, और ऊपर क्रस्ट होता है, क्रस्ट के साथ इसकी आंखें जो रेड है। लेकिन ये बाहर दुनिया तो पता चलेगा था, ऐसे बाहर करने की कोशिश। अच्छा जी, इसके शोल्डर के ऊपर 2 फूल होते हैं, असल में इसने ले किया हुआ, ये बाहर नहीं आएगी। हाँ, इसको सिर्फ आप लोग इस तरह से देख सकते हैं। इसके शोल्डर पे नजर आ रहा है मुझे। हाँ जी, इसके फूल होते हैं। अगर इसके साथ मैं वाइट दिखाता हूँ आपको। हाँ, वाइट दिखा देते हैं आपको जी, ताकि एक चीज़ का पता चल जाए कि चीज़ है क्या। जी बिल्कुल जी। दोस्तों, ये है अपना बिलाल भट्ट साहब है, ये उनका पिजन फार्मिंग का एक सेटअप है, जिसमें मैं आपको सारा दिखाता हूँ। जी, ये होगोरोमो, ये अल्बाइनो कहलाता है ना, ये जी, ये अल्बाइनो होगोरोमो है जी। ये भी ताइवान ब्रीड है जी, लेकिन ये लोकल ब्रीड हुआ है। इसके कमर के ऊपर 2 फूल है, जैसे गुलाब के फूल होते हैं जी, ऐसे ही फूल है इसके ना कमर के ऊपर। अच्छा, माशाल्लाह। हाँ जी, ये 24 मार्च को शो हुआ था चिनाब क्लब के अंदर जी, ये शो टॉपर आया। वाह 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 वाह, क्या बात है, जबरदस्त। अच्छा, ये पेड़ ही ऐसा है? हाँ जी, पेड़ ही ऐसा है, इसकी मादी ने भी ले की हुई है जी, ये मेल है। अच्छा, माशाल्लाह। ये पाकिस्तान में बहुत नायाब और बहुत रेयर में है। इसके अलावा और कौन कौन सी ब्रीड है भट्ट साहब आपके पास? मेरे पास लव बर्ड्स में है, मेरे पास
लोकल म्यूटेशंस भी हैं और इम्पोर्टेड म्यूटेशन भी हैं। अच्छा, लव बर्ड के अंदर ये डी ग्रीन, ये भी शो चैंपियन है ये, लेकिन ये भी लाइट पे थोड़ा सा इशू आ रहा है। ये देखिए जी, आ रहा है नहीं अभी नहीं, 1 मिनट जी, ज़रा लाइट करें व्हाट्सएप। जी जी, ये डी ग्रीन है जी, ये डी ग्रीन पाइट है। ये माशाल्लाह गोरों का बेस्ट जो है ना बर्ड्स है ये डी ग्रीन पाइट के अंदर है। अच्छा जी, ये शो टॉप हुआ है, ये पिछले साल 24 मार्च को, इसी साल 24 मार्च को ये शो टॉप हुआ है। अच्छा, हाँ जी, माशाल्लाह, ये भी पाकिस्तान में बिल्कुल इसकी न्यू एंट्री है, ज़बरदस्त। और इसके इसके अलावा मुख्तलिफ वैरायटीज लगी हुई हैं। ये देखें, ये सैबल्स हैं, ये सैबल ब्रीड है, ये वाइट हुड और ये ग्रीन, डी ग्रीन के साथ इसका क्रॉस है। मुझे लाइट पे उधर ऐसे, हाँ जी, ये सैबल है, वॉयलेट सैबल के साथ ये डी ग्रीन का पीस लगा हुआ है। बच्चा भी निकला। हाँ जी, बच्चा भी इनका निकल गया, निकला हुआ है। निकला। हाँ जी, निकला हुआ है बच्चा। ये हॉलैंड और बेल्जियम का बर्ड्स है। अच्छा, माशाल्लाह। और स्पेशली ये मिसाल के तौर पर थाईलैंड और फिलीपीन के अंदर इसके मुकाबले लहरों से कराए जाते हैं। अच्छा, और इसके अलावा कोई आपकी स्पेशल ब्रीड जो है, मैं तो आपको दिखाता हूँ जी सब जो भी अब व्हाट्सएप के पास। ये ब्लैक मार्क येलो चेस्ट है, ये जरा लाइट करें जरा, ठीक है। ये हॉलैंड से है। अच्छा, माशाल्लाह, ये हॉलैंड से है। सुभान अल्लाह। हाँ जी, इसको कहते हैं ब्लैक मार्क येलो चेस्ट है। ये लोकली अभी पैदावार जिसकी शुरू हो गई हुई है पाकिस्तान में, और काफी अच्छी खासी पैदावार है इसकी। जबरदस्त। ये भी पेड़ ही ऐसे ही? हाँ जी, ऐसे ही पेड़ है। ये इधर ये भी देखें, ये परसू पाइड है येलो के अंदर और ब्लैक मास डी ग्रीन के अंदर है। ठीक है, ये एक तरफ हॉलैंड की ब्रीड है, दोनों बल्कि हॉलैंड के ही हैं। एक पाइड के अंदर है, एक सॉलिड के और अंदर ये है। कितने अंडे देते हैं भाई? ये 4 से 5 अंडे इनके नॉर्मली होते हैं, लेकिन एक्स्ट्रा विटामिन देने की सूरत में 5 अंडे बढ़ भी जाते हैं, और ये सारा डाइट के ऊपर होता है। ठीक हो गया, ठीक हो गया। और इसके अलावा व्हाट्सएप कोई स्पेशल चीज जो लोगों को याद रहे आपकी तरफ से? ये देखिए जी, ये सिंगल फैक्टर और डबल फैक्टर का पेयर है। अच्छा। मूव सैबल का भाई आ सकते हैं? अंदर कर लेना, मोबाइल अंदर कर जी। कोई नहीं। अच्छा, ये कौन सा इसका? ये फीमेल बैठी हुई है, एग्स के ऊपर फीमेल बैठी हुई है, वो मेल है। भाजी बट साहब का मेल तो बाहर निकल गया है, देख लो। काम चल रहा है ना। अच्छा, और व्हाट्सएप? और ये सामने जो है ना, ये सारे किंग्स और एग्जीबिशन के चिक्स हैं बड़े हुए। ये सामने? हाँ जी, किंग्स और फेलोज हैं, किंग्स हैं जी, और मुख्तलिफ ब्रीड के जो हैं चिक्स हैं सारे।